हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू आयुष ऑन वेल्स। मेरा नाम है आयुष राव। मैं आ चुका हूँ आपके लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर। हम जा रहे हैं एक ऐसी छोटी सी राइड पे जिसका जगह सॉरी पता नहीं है, मजाक कर रहा हूँ। हम जा रहे हैं ललई कमन हिल। ललई कमन हिल आपने स्टार्टिंग के कुछ सेकंड्स में देख ही लिया होगा कि कैसा क्या है, तो आप बने रहिए वीडियो पे, देखते हैं क्या लगता है, कैसा लगता है, रियलिटी में कैसा है। तो चलते हैं, बने रहिए राइड पे, मज़ा आएगा। बूम बूम। दुकान तो है यार। चलो और साथ में सही जा रहे हो। हाँ बे, जगह तो सही जा रहे हो। हाय बे, चचा कहाँ घुस गया गाड़ी लेके? अरे हाँ बे। ऊपर ले लो। क्रोकोडाइल पहाड़ पर से रास्ता बना दिया। ये अभी मरवाने का चक्कर में हम लोग उनको पहाड़े चढ़ रहे हैं शायद। वो दे गाड़ी वाला देखा, हम बोले ये सही रास्ता है। ललई खमन को पुटरी खमन के नाम से जानते हैं यहाँ पर ही। लोकल लोग से पूछ लेंगे तो आ सकते हैं पुटरी खमन। ये लोग भी मैप देख के आया है। मैप देख के आना मत आना। हम लोग मैप देख के नहीं जा रहे हैं, आप लोग भी मैप देख के मत आइएगा। ये 10 फीट का खाई है, गिरेंगे तो कुछ नहीं होगा, हाथ गोड़ टूट सकता है। ये जगह है, ये गाड़ी पार हो रहा है। लगता है गलत रास्ता आ गए। आगे कोई जगह नहीं है जाने का, रास्ता वास्ता रोड कुछ नहीं है। पहाड़ चढ़ रहे हैं बट वही है कि कुछ समझ नहीं आ रहा है पूरा, मतलब आगे रास्ता ही नहीं है। गाड़ी कैसे ऊपर जाएगा कोई पता नहीं सकता। बहुत गलत रास्ता आ गए, वापस घूमना पड़ेगा हम लोगों को लग रहा है। हम तो चले गए थे गलत रास्ते में। वो सामने में जो भैया जा रहे हैं गाड़ी लेके, वो मिल गए थे अपने को वहाँ पे भी, तो वो थोड़ा हेल्प कर रहे हैं अपने को लेके जाने के लिए। क्या ना, लोकल लोग का साथ बात करके जाने में ज़्यादा मज़ा आता है। वो लोग भी हालांकि रास्ता भटक गए थे, वो लोग भी बिरमित्रा बोल के आए हैं, बट वो लोग रास्ता भटक के क्या व्यू है देख रहे हो, बड़ा मज़ा आया है। मतलब सुकून बोलते हैं, नेचर इसको बोलते हैं, घूम रहे हैं। तो हम लोग जा रहे हैं दूसरा रास्ता से, 2-3 रास्ता भटक चुके हैं हम लोग ऑलरेडी। देखते क्या होता है। हम गलत पहन के आ गए। पैंट दूसरा पहनना चाहिए था। फट रहा ना, फट रहा है। रास्ते में ये ना मिले तो इसके बिना तो मज़ा ही नहीं है। रास्ते में गाय बकरी भैंस इसकी तो चल रहे बाबू लोग, जल्दी हटाए पैपा। ये आगे में गेम शुरू हो रहा है। अरे भाई बच गया वो गाय बच गई भाई। ये बड़ा बंदा जोश में है पूरा। है बकरी चल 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 चल, बाय बाय टाटा। अरे भाई तुम जोश में कम कर थोड़ा। अभी भी ऐसा लग रहा है 3 किलोमीटर दूर है भाई। मतलब क्या ही रास्ता भटके हैं हम लोग, देख रहे हैं। वो बंदा वीडियो कॉल पे आ गया, वीडियो कॉल पे रास्ता बता रहा है हम लोग को ऊपर जाने का। क्या गंदा किस्मत है, वीडियो कॉल में रास्ता यहाँ से पैदल है। 3 बार रास्ता भटक गया, ये चौथा पैदल है। तो नहीं भटकना, अब सीधा ऊपर जाने का है। ओहो, फाइनल रास्ता मिल चुका है हम लोगों को। 3-4 बार रास्ता भटक चुके हैं, ये चौथा बार है जो चौथा बार हम लोग रास्ता जा रहे हैं। देखते हैं क्या होता है, ये रास्ता सही है कि नहीं। हालांकि सबसे पहले फाइनली यही रास्ता डिसाइड हो चुका है अपने लिए। देखते हैं आगे ऊपर क्या मिलता है। भगवान भरोसे तो कहीं भी पहुंच जा रहे हैं। लड़का लोग का छुरी अलग होता है भाई लोग। ये जलेश्वर धाम लिखा है। हाँ, यहाँ से टर्न काटना है।
मिनी मिनी वाटरफॉल्स ढेर सारे। लैंडस्केप में बना देता है, लैंडस्केप ही है। ओ माय गॉड, सूरज उग रहा है। फोटो का सीन देखो भाई। क्या है भाई, गाड़ी पहाड़ चढ़ा रहे भाई, पहाड़ चढ़ रहे हैं हम लोग, देख सकते हैं। ऊपर चढ़। अब यहाँ से गाड़ी नहीं जाएगा। जाएगा जाएगा। जा ऊपर चढ़, भाग के जा। तो फाइनली रास्ता मिल चुका और हम चढ़ रहे हैं पहाड़। अपनी टीवीएस राइडर 125 सीसी को लेकर चढ़ रहे हैं और ये चक्का भाई ऑफ रोडिंग टायर लगा है, भागे ज्यादा ही दूर आ गए भाई। जा रहे अपन मस्त से। 125 सीसी को ऑफ रोडिंग कर रहे हैं हम लोग। 125 सीसी स्ट्रगल हो रहा है गाड़ी चलाने। भाई लगभग हम लोग ज़मीन से अच्छा खासा ऊपर आ चुके हैं। सॉकर काम कर रहा है, सब चीज़ काम कर रहा है, फ्रंट व्हील भी काम कर रहा है। देखते हैं आगे कहाँ फंस गए। और भाई यही मतलब फंसना तो लग गया, नीचे का लग गया, नीचे का लग गया लग गया नीचे का। फंस गया गाड़ी। लग गया नीचे, लग गया है। तो फाइनली हम लोग ऊपर पहुंच चुके हैं और बस थोड़ा सा ऊपर है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा। बाद मिला है। ए भाई फ़ोन दे रहे मेरे को थोड़ा। हाँ दे दे, चल चल ला फ़ोन, ला फ़ोन ला। भाई पीछे का रास्ता देख लो, किसको लेके टीवीएस राइडर और एक अपाची है। प्रॉब्लम होगा, ये थोड़ा स्लिपरी है ना, और बारिश हो गया ना। और ये 160 सीसी की अपनी अपाची आरटीआर फंस चुकी है भाई। 125 भाग रही है ऊपर, 160 नीचे फंस चुका है। बहुत मज़ा आ रहा है। तेल तो ख़त्म हो गई होगा 100%। क्या है गाड़ी? गाड़ी वहाँ पार्क करके चल देते हैं। तो फाइनली गाइस हम लोग ऊपर पहुँच चुके हैं, भैया लोग भी पहुँच चुके हैं, वो देखो आ चुके हैं, हम लोग भी, मैं भी आ चुका हूँ और यो हनी सिंह। तो ये कैमरा मैन है, छुटिया कैमरा मैन है। वो पीछे का व्यू देख लो 1x पे, क्या मस्त दिख रहा है। नीचे ज़मीन, ऊपर पहाड़ और हम बीच में। चलो भैया लोग साथ निकलते हैं थोड़ा देर में। मेरे इंजन का जब बदबू आया ना, हाँ सब पता है, मेरा फट के चार हो गया, पता है? तेल पूरा जल गया है। तेल की मोबिल, अरे वही मोबिल गया। इम्पॉसिबल टेरेंस, चढ़ना मुश्किल है लेकिन वी आर। ये हम लोग आ चुके। तो फाइनली हम पहुंच चुके हैं। क्या वाइड एंगल व्यू आ रहा है भाई आईफोन 16 से, वो पीछे का व्यू एक नंबर है। चलो चलो चलो, फाइनली डेस्टिनेशन पहुंच चुके हैं हम लोग, जा रहे हैं वो पत्थर के पास। ब्रूम ब्रूम। चलो वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट, डायरेक्ट कट करके लिखते हैं मेन डेस्टिनेशन पे। आ गए डेस्टिनेशन आ गए। देख रहे क्या मस्त दिख रहा है। ओह माय गॉड, व्हाट अ व्यू ब्रो। हम आ चुके हैं ललई खमन पहाड़ में, बहुत अच्छा व्यू आ रहा है। उधर पीछे में ब्राह्मणी नदी है, मस्त। यहाँ फोटो वोटो उठाएंगे मस्त से, उसके बाद निकलेंगे हम लोग। हाँ वो आईफोन लेना था उसको, बट नहीं दिला रहा था, तो बाप बचाने गया, बाप के साथ साथ माँ भी कूद गई नीचे। क्या करेगा, सदमा में वहीं पे बैठी हुई थी वो ना, वो भी अरे लेकिन एक तो मोबाइल के चक्कर में नहीं कूदना चाहिए भाई। अरे आज का जनरेशन में सब्र नहीं है, सिंपल बात। जो पहले से हाँ, जिसको बाप का मार कम पड़ा, जिसको बाप का मार नहीं पड़ा होगा ना, वही कुछ जाता है। मारता ना गांड फाड़ता हूं, तो चलो कर दिया ना, मारा है हम लोग।
कहीं से भी आता तो लेग कुटाई खाओ। कुत्ता से मारता है स्कूल में तो। अबे आजकल तो बच्चा लोग भी दे देता है। हाँ वही तो। हमें ललई कमान पहाड़ में, जो कि बिमत्रापुर के पास ही में है। बहुत ही अच्छा जगह है, आप व्यूज़ देख सकते हैं। बहुत ही हेवी है ये, मस्त जगह है। अपने को भैया लोग हैं अपने साथ, थोड़े आए थे, मिल गया बीच में। ये झाटू कहाँ आता है बे तुम, भाग यहाँ से। अपना कैमरा ऑन करके चलना पड़ रहा है। बहुत आगे भाई, देख रहे जमीन आसमान का फर्क दिख रहा है अपने को। ऊपर बहुत है, आप लोग दिख रहे हैं ये हाथी। हाथी गाय से लड़ने जा रहा है, देख सकते हैं। ये कहाँ गया माधुर खोल। अब पहाड़ में आए तो बाइक का शॉट तो लेना बनता है। अपने पीछे हेलमेट चमचमका रही है और हम अभी लगाने वाले हैं टाइबेटियन फ्लैग। इसका मतलब अलग ही मीनिंग है। मतलब ये फ्लैग मतलब जैसे लगाएंगे और हवा लहराना चाहिए, और ये लहराएगा भी। टन टन। इसके 5 कलर ऑफ फ्लैग अलग अलग चीज़ को दर्शाता है, जैसे ब्लू स्काई एंड स्पेस, वाइट एयर एंड विंड, रेड फायर, ग्रीन कलर वाटर, येलो कलर अर्थ। इसका मतलब जो पीस को प्रमोट करता है, कंपेशन और वेल बींग ऑफ ऑल लिविंग बींग्स को प्रमोट करता है ये। तो इसका मतलब जो होता है, इसको लगाना मतलब बहुत लोगों को नहीं पता कि क्यों लगाया जाता है। जिसको जानकारी नहीं है वो ना लगा तो बेटर है इसका। अब गाड़ी पे लगा रहे हैं, मेरे बेस्ट फ्रेंड ने दिया है ये। क्या मस्त दिख रहा है टाइबेटियन फ्लैग। और ये ओ माय गॉड, सुना सुना लो सुना सुना है लाई लाई लो सुना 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 लो सुना सुना है के नहीं छयो पहाड़मा दुख बहेक जन। तो अब हम जा रहे हैं ललई खमन वाटरफॉल, जहाँ से स्टार्टिंग होता है। वाटरफॉल होता है, माइक ऑन करते हैं, चलो हेलमेट वेलमेट डाल के निकलते हैं। जहाँ से ललई खमन वाटरफॉल स्टार्ट होता है, मतलब मेन स्टार्ट गिरने का जगह, वहाँ जा रहे हैं। देखते भैया लोग, क्योंकि बाकी सब नीचे से देखा ललई खमन, बट हम लोग ऊपर से दिखा रहे हैं। ठीक है, चलते उस जगह में। यहाँ से जाना है अपने को टर्निंग लेके। कहीं तो आ चुके हैं, पता नहीं कहाँ। वाटरफॉल देखने जा रहे हैं अभी ललई कमन पार करके। पता नहीं भैया लोग मिले, बोले वाटरफॉल है वहाँ पे, अच्छा सा बहुत हाइट वाला है। देखते हैं क्या मजा आएगा। लोकेशन तो देख ही रहे, पूरा चांदी वाला लोकेशन है। बहुत मस्त जगह देखने जा रहे हैं, वाटरफॉल देखने जा रहे हैं हम लोग। हाँ, अपना बाइक दिखा रहे कहाँ पे बाइक। हाथी का पैर है, जा रहा है, देखो हाथी का पैर है ये, हाथी का। कहते हैं जंगल में हाथी आता है और बहुत भयानक हाथी है। आपको आगे वाटरफॉल है, बहुत हाइट से बह रहा, आवाज़ आ रहा होगा अगर आप शांत रहते हैं तो। क्या ना, चुल मचता हम लोग कितना दूर जाने का। अरे कहाँ से गया था भाई, मिल गया रास्ता। ठीक है, भाई मां कसम, ये रहा वाटरफॉल जाने का रास्ता। भाई लोग क्या नाम है इसका? भैया नाम वॉल्टर। यूनिक नेम है भैया का। वॉल्टर भी रही है वो याद आ गया हम लोग पूरा टॉप लेवल में खड़े का। मतलब इसका तो कोई और रास्ता होगा ना आने का। ये वाला भाई देख ले कहाँ से पानी बह रहा है। यहाँ से बन के वाटरफॉल बनता है। ठीक है, जिसका नियत गंदा हो मुंह नहीं धोया करते हैं। अभी अभी गाइस मैंने वहाँ पेशाब किया है। व्हाट डू मीन पानी? टॉयलेट। पानी वैसे तो बढ़िया है, ठंडा। लड़का लोग का चुल मचता, देखो अभी नीचे जा रहे हैं वाटरफॉल देखने के लिए।
से और भी नीचे है देखो। बोल कहाँ पे भाई एग्जैक्ट जगह कहाँ है, लोकेशन ये ला? ये वाटरफॉल बहुत ही मस्त दिख रहा है। नीचे और भी है उधर पे। हाँ पुतरी खमन वाटरफॉल जो भी है, ललई कमन वाटरफॉल, पुतरी खमन जो भी, बहुत कंफ्यूजन है, बट हम देख के आएंगे। बहुत जगह दिख रहा है, देख लो कहाँ कर रहा है बंदा। ए छोटा मशरूम पाया, वीडियो ले रहे भाई वो आदमी। फोटो ले भाई, फोटो ले। अबे घुमा करो घर में बैठ के सोएगा क्या? कभी घूमने से बहुत मजा आता है। तो गाइस वीडियो अगर पसंद है तो दबा के लाइक सब्सक्राइब शेयर करें, कमेंट भी कर लेना, लोकेशन भेज देंगे DM में, ठीक है।